गुड मॉर्निंग गाइज, वेलकम बैक टू माय चैनल। और सुबह सुबह नाश्ते की तैयारी चल रही है। टाइम हो रहा है 8:30 का। तो रेडी टू ईट मैंने नाश्ता रेडी किया है। यहाँ पे फ्रिज से निकाल लिया है ठंडा ठंडा दूध। और ये कल मूसली का मैं डब्बा लेके आई थी नया, तो अभी इसी से नाश्ता कर लेंगे। और ये बिल्कुल सही है, एकदम से जब भूख लगे ना तो अपना ये खा लेते हैं। तो सुबह सुबह ना और सफाइयों के काम में लगी हुई थी मैं, तो ब्रेक लेके तो फिर मैं कहा चलो थोड़ा रेडी टू ईट वाला बना के ले आती हूँ। तो आज नाश्ता बनाना मैंने स्किप कर दिया है, उसके बदले में मैं दूसरे सफाइयों के काम में जुटी हुई थी। तो फिर ये वाला मैंने बनाया है, सिंपल वाला नाश्ता। और सुबह उठते ही ना नहा धो के फिर मैं कुछ एक्स्ट्रा कामों में लग गई थी, साफ सफाई के। इधर उधर से होता है ना, कई दिन से जो अस्त व्यस्त थे पड़े काम, तो उनको समेटने में लगी थी। और बस ऐसे ही चल रहा है सुबह से ना। तो आज तो कंघी भी नहीं करी है, बाल भी देखो ऐसे बिल्कुल बिखरे पड़े हैं। लेकिन है ना, आज मैंने सुबह से भी शूट नहीं किया था, ब्लॉग की स्टार्टिंग भी नहीं की थी, इसीलिए कि एक बार वीडियोस शूट करने बैठ जाओ ना तो स्पीड कम हो जाती है, फिर इधर कैमरा उधर कैमरा। तो आज मैं कहा चलो थोड़ा जम के ना 2-1 घंटे थोड़ा सा इस एक्स्ट्रा काम में लगा देती हूँ। और हस्बैंड का अपना ऑफिस चल रहा था सुबह से, वो उसमें बिजी थे। और एक बार सुबह जाके दूध ले आए थे और फिर काढ़ा बना के दे दिया था, खुद भी ले लिया था और मेरे को भी दे दिया था, जो हार सिंगार के पत्तों का लेते हैं ना। तो उसके बाद अभी नाश्ता कर रहे हैं हम लोग। तो अभी हम बैठ के ना दिन की प्लानिंग कर रहे थे कि किसको कितना काम है, सारा दिन में क्या क्या करना है, ऑफिस का कितना प्रेशर है काम का, घर का मेरे पास कितना है। तो बस बैठे बात ही कर रहे थे, तो बारिश शुरू हो गई। तो फिर बस बाहर आके देख रही थी कि कैसा मौसम है। तो तौलिए वगैरह उतारे हैं, क्योंकि पिछवाड़े आती है ना, तो फिर कपड़े जो बालकनी में पड़े होते हैं ना वो भीग जाते हैं। तो हवा चल गई बहुत बढ़िया, तो मौसम एकदम से चेंज हो गया। फिर यहीं पे खड़े होके थोड़ी देर बात करते रहे। हस्बैंड को भी बुला लिया था कि बाद में नाश्ता करेंगे, तो पहले यहाँ पे खड़े होते हैं थोड़ी देर। तो बारिश का ऐसा ही लग रहा था कि एकदम से अभी आई तो है कि कितनी देर ऐसे चलती फिरती है शायद। तो बाहर का व्यू ना सिर्फ हम यहीं से देख सकते हैं, इस छोटी सी बालकनी से। और दूसरी बालकनी है वो उधर पीछे की साइड है, तो उसमें कुछ नहीं है, बस साइड के फ्लैट्स ही दिखते हैं, एक बालकनी से दूसरी बालकनी। तो बस बाहर देखना होता है ना, तब इसी रूम में आके यहीं से देख। और बस इसी छोटी बालकनी में ना थोड़े प्लांट्स वगैरह रख रखे हैं। और ये एसी का पंखा है ना, वही देख रहे थे हम कि इतनी गर्म हवाएं चलती हैं, और इस पंखे की गर्मी की वजह से ना कई पौधे खराब हो गए, जल गए हैं बुरी तरीके से। तो वही देख रहे थे कि इसको इधर उधर शिफ्ट कर दे। तो देखते देखते ना अच्छी खासी बारिश शुरू हो गई, ऐसे लग नहीं रहा था कि इतनी तेज आएगी। तो काफी मजा आ रहा था। और पिछवाड़े आ रही थी बालकनी में, बिल्कुल छोटी छोटी बूंदे होती है ना, और तेज हवाओं में बहुत अच्छा लगता है ऐसा मौसम होना। और फिर नाश्ता लेके मैं कहा चलो जो ठंडा ठंडा लेके आई थी फ्रिज वाला दूध एकदम चिल्ड, तो वो गर्म हो जाएगा अंदर रखा रखा। तो फिर ये भी लेके बाहर ही आ गए थे कि अपना यहीं खड़े होके नाश्ता एंजॉय कर लेंगे। और अच्छा मौसम हो रहा है, और ऐसे मौसम में तो अच्छा लगता है बालकनी में कुछ ऐसे टेस्टी सा खाओ ना बना के, जैसे चाय पकौड़े, तो वो अच्छा लगता है बारिश के मौसम में। लेकिन अभी यही बना हुआ था तो मैं यही ले आई। और ऐसे कुछ अभी बनाने जाऊंगी ना तो मौसम ऐसा है कि कुछ देर का ही है, थोड़ी बहुत देर का। अगर बनाना शुरू भी करूंगी कुछ इस तरह से पकोड़े वगैरह तो गर्मी हो जाएगी उल्टा ही। तो यहाँ पे लंच बनाने आ गई थी, टाइम हो रहा है 12 बजे का। और नाश्ता करके सुबह और उधर ही उसी रूम में बैठ गई थी, खिड़की के पास ही बैठ के फिर वहां पे मैं एडिटिंग का काम करती रही। तो 1.25 घंटे के आसपास मेरे को एडिटिंग में लगा। और फिर बीच में चुटपुट और भी काम, थोड़ा रेस्ट भी करने लग गई। और फिर आई हूँ इधर खाना बनाने के लिए। और भूख लग गई अब, क्योंकि सुबह नाश्ता ज्यादा सा हैवी नहीं था, बिल्कुल लाइट ही करा था। और खाने में मैंने यहाँ पे बनाई है सिंपल रोटी सब्जी, रोटी बनाई। और सब्जी क्या थी, हाँ सब्जी मिक्स वेज मैंने बनाई थी, भूल गई थी गाइस मैं। तो दही की बना ली है यहाँ पे लस्सी, और लस्सी ज्यादा पी के खुश होते हैं हम लोग ना। तो लंच में और नाश्ते में, मतलब जब भी खाना खाते हैं ना तो चाहिए ही चाहिए। यहाँ तक कि जब रात को भी खाना खाते हैं ना तो कई बार मन होता है कि लस्सी ले लें, तो हम तो ले लेते हैं किसी भी टाइम। तो दही लस्सी के बगैर तो है ना, मतलब मेन लस्सी के बगैर तो खाना इनकम्प्लीट सा रहता है हमारा। तो सब्जी कोई भी हो लेकिन लस्सी साथ में जरूर होनी चाहिए, खासकर सूखी सब्जी हो ना तो उसमें तो फिर साथ में चाहिए ही चाहिए। तो काम बहुत कर लिया है सुबह से मैंने भी, और हस्बैंड अपना ऑफिस का काम लगे हुए थे। तो अभी बैठ के शांति से खाना खाएंगे। और वही फिर बीच में ही डिसाइड हो गया था खाना बनाते बनाते कि ना वो आज मूवी देखेंगे कोई सी। तो वैसे मैं तो मूवी बहुत कम देखती हूँ, मेरे को इंटरेस्ट थोड़ा कम है। अच्छी तो लगती है देखना, लेकिन है ना मेरे को नींद आ जाती है थोड़ी देर में, आधा पौना घंटा मुश्किल से देख, और देखते देखते ही ना सो जाती हूँ फिर। इसलिए मैं क्या करती हूँ ना अब कि बस जैसे कुछ कभी खाना खाते टाइम या वैसे ब्रेक लेना हो तो ऐसे ही 15-20 मिनट की मूवी देख ली, ऐसे ही ब्रेक में ही। और एक मूवी कई दिन तक चलती है तो ऐसे ही देखना होता है मेरा। और फिर ये भी लगता है इतना पेशेंस भी नहीं होता कि भाई 2, 2.5, 3 घंटे ऐसे बैठ के आराम से तो देखी जाए। तो मेरे को लगता है कि बहुत सारा टाइम वेस्ट कर दिया मैंने। तो अभी हस्बैंड यही कह रहे थे कि अभी मूवी लगाऊंगा तो सही, लेकिन देखेगी कितना, तो अभी सो जाएगी।
तो गाइस 6:30 हो गए हैं और 6 बजे उठी हूँ मैं। हाँ अब दिख रहा है सही से। तो मैं उठी हूँ 6 बजे और आज तो मैंने पूरी मूवी देख ली। तो बहुत दिनों के बाद देखी, बहुत दिनों की क्या सालों के बाद देखी होगी मैंने पूरी मूवी। तो एक मूवी मैं कई दिन में पूरी करती थी, लेकिन आज मैंने पूरी मूवी देख ली है। और बाहुबली ना काफी लंबी मूवी है, मैं थोड़ा सा लेट जाती हूँ। तो ये अच्छी मूवी है और पहले के जो 2 पार्ट है ना वो मैंने देख रखे हैं। तो आज भी मैंने फुल मूवी देखी, लेकिन नींद आ गई थी मेरे को बीच में ना, तो मैं सो भी ली थी उसमें। लेकिन फिर मैं उठी, फिर मैंने दोबारा से वहीं से स्टार्ट करी और फिर दोबारा से मैंने पूरी मूवी देख डाली। और फिर मूवी देखते टाइम है ना मैंने एक सूट भी स्टिच कर लिया। फुल सूट नहीं, मतलब एक सूट जो मैंने 3-4 दिन पहले आपने व्लॉग में देखा होगा ना, एक फिरोजी कलर का सूट मैंने लगाया था स्टिचिंग के लिए, तो मेरा कंप्लीट नहीं हुआ था। वो शर्ट भी इनकम्प्लीट ही छोड़ दी थी मैंने, क्योंकि इतना मैं बैठ नहीं पाई थी उस दिन। वो शर्ट कंप्लीट की, फिर उसकी सलवार भी बना ली। तो वो आज हेमिंग के लिए भेज दिया और कल वो दे दूंगी जिसका है। तो अब इधर आ गई थी मैं एडिटिंग करने के लिए, वॉइस ओवर करनी है मुझे, तो अभी कर लेती हूँ क्योंकि सुबह फिर व्लॉग जाएगा ना। तो गाइज अभी मैं कर लेती हूँ वॉइस ओवर और फिर मिलती हूँ आपसे थोड़ी देर के बाद। तो गाइज अभी हो रहा है टाइम 7:30 का, तो पूजा पाठ का टाइम था, तो उससे पहले थोड़ा सी सफाइयां कर देती हूँ। तो वैसे तो हो रखी थी, लेकिन अभी अंदर से लेके आई हूँ जो सूट मैंने स्टिच किया था ना, थोड़े से उसकी कत्तर वत्तर वेस्ट पड़ा हुआ था। तो टेबल पे पड़े हुए थे थोड़े, यहाँ पे कुछ सामान वामान लेके आए थे 2-3, कोई भी बिल लेके आते ना तो इधर ही डाल दी यहाँ पे टेबल पे। तो वो निकाल ली हैं, छोटी मोटी चीजें यूं ही देख रही थी, कुछ कूड़ा और हो तो वो निकाल दूं। तो बस अभी यहाँ सफाइयाँ कर देती हूँ और फिर पूजा पाठ का टाइम हो जाएगा। और हो ही रहा है टाइम तो, और लेट हो गया सफाई करने में ना, तभी मैं वाइपर से कर रही हूँ। और वैसे वाइपर से ही कर रही हूँ आजकल, क्योंकि इसमें ज्यादा झुकना नहीं पड़ता, इजीली हो जाता है खड़े खड़े ना। तो शाम को कभी थोड़ा सा लेट हो जाए ना, बोलते दिन छिपने के बाद सफाई नहीं करनी चाहिए, तो मैं झाड़ू नहीं लगाती उस टाइम, मैं वाइपर से इकट्ठा कर देती हूँ कूड़ा। तो वाइपर से मैंने कर दिया पूरा। इस हॉल की तो करते ही करते हैं, अगर सुबह सफाई हो चुकी हो ना तभी भी यहाँ से तो दोबारा होती है, क्योंकि पूजा पाठ भी इधर ही होती है, हॉल में इधर ही है मंदिर। और बस सफाई करके और एक बार फिर से नहा ली हूँ। गर्मी है ना, गर्मी में तो जितनी मर्जी बार नहा लो। तो वैसे बेशक बारिश हुई है, लेकिन बारिश के बाद भी ना उमस से ज्यादा ही बढ़ गई अभी, और अंदर ज्यादा गर्मी लग रही है, बाहर फिर भी मौसम थोड़ा सा ठीक है। तो मैंने यहाँ दिया लगा दिया है और अपनी हनुमान चालीसा पढ़ ली है। और हस्बैंड गए हैं बाहर घूमने, थोड़ा वॉक और रनिंग, मतलब जो भी है रनिंग और एक्सरसाइज करके आते हैं थोड़ा। तो पूजा पाठ करके मैं लग गई थी खाना बनाने में। खाना मैंने बनाया है आज दाल चावल और 2 रोटी दिन की रखी हुई है, दोपहर में जो बनाई थी, तो ऐसे ही चल जाएगा। अपने तो मैंने राइस ही बनाए हैं, और गर्मी में मेरे को तो सही लगते हैं राइस। पुलाव हो गया, दाल चावल हो गया, कड़ी चावल, राजमा, छोले, मतलब जो भी है ना राइस मेरे को सही लगता है। गर्मी में तो ठीक है एक टाइम खा सकते हैं, तो वैसे तो ऐसे हैबिट नहीं है कि डेली खाने की, लेकिन ऐसे हैं 2-4 दिन में, एक हफ्ते में तो ऐसे बना लेती हूँ मैं। लेकिन हस्बैंड को कम पसंद है, लेकिन चलो शाम को थोड़ा सा खाना होता है। तो 2 रोटी रखी भी है, शाम को इतना ही खाते हैं वो, 2 रोटी खा लेंगे। अगर राइस लेने होंगे तो थोड़े बहुत राइस ले लेंगे, लेकिन मेरा राइस में ही काम चल जाता है, क्योंकि मुझे राइस पसंद है। और रोटी हो भी ना तो भी मैं राइस ही लेती हूँ अकेले, जब भी खाना होता है ना। तो बस ऊपर से आके और फिर अपना खाना वाना खा लिया था हमने, हस्बैंड ने अपने काम निपटा लिए, और बस फिर लास्ट में ले लेते हैं दूध खाने के आधे घंटे के बाद। और फिर अभी कर लेते हूँ ब्रश, और हस्बैंड ने तो कर लिए, मैं ही रह गई हूँ। तो ब्रश करते करते सुबह की तैयारी कर रही हूँ मैं। यहाँ पे सुबह नहाना होता है, उठते ही तो अपना टॉवल टांग लूंगी, और जो मुझे कपड़े सुबह पहनने होंगे ना तो अलमारी से निकाल के पहनने वाले कपड़े और यहीं रख, क्योंकि सुबह उठते ही है ना मुझे बाथरूम में घुसना होता है। सबसे पहला काम होता है कि फ्रेश होके नहाने का काम। तो सोने से पहले ना ब्रश जरूर करते हैं हम लोग, तो पूरी सबको ही फैमिली में सबको आदत है कि सोने से पहले ब्रश कर लो। सुबह बेशक करो ना करो इतना फर्क नहीं पड़ता, लेकिन रात की ब्रश बहुत ज्यादा जरूरी है। तो ऐसा करने से ना दांतों की कभी भी प्रॉब्लम नहीं होती, और दांतों की ना लाइफ भी बढ़ती है, मतलब ज्यादा उम्र तक दांत हमारे सुरक्षित रहे। तो गाइस काम सारा हो गया, और टाइम देखिए 11:30 या 12:30, 11:30 हो गए हैं, और सारे काम मेरे खत्म हो चुके हैं। ब्रश भी करके आ गई हूँ मैं, खाना वाना सब हो गया है, और अब है सोने की तैयारी। तो बस अभी नहाऊंगी और सो जाऊंगी। तो हस्बैंड भी अभी वैसे तो अपना काम कर रहे हैं ऑफिस का। तो गाइज आज के व्लॉग में सिर्फ इतना ही। व्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, कमेंट कर देना, और अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। और फिर मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।